जहाँ सभी लोग गर्मियों में फ्रिज खरीदने जाते हैं ना, इस बंदे ने पूरा सिस्टम ही हिला दिया। मतलब इसने एक ऐसा फ्रिज बना दिया जिसको ठंडी होने के लिए लाइट की जरूरत नहीं है, बस पानी काफी है। ये है गुजरात के मनसुख भाई। ये एक चीज नोटिस करते हैं कि जैसे ही इंडिया में गर्मी आती है, लोग फ्रिज खरीदने भागते हैं, जो एक तो महंगा होता है और ऊपर से हेल्थ को नुकसान करता है। जबकि इंडिया में सालों से मटके का पानी पीते हैं, जो एकदम चिल्ड होता है और खुशबू अलग होता है। यहीं से ये इतना गजब का दिमाग लगाते हैं ना कि सारे फ्रिज कंपनियों का दिमाग ही हिल गया। ये मिट्टी का यूज करके एक ऐसा फ्रिज बनाते हैं जिसको चलाने के लिए बिजली की जरूरत नहीं है। उस पे पानी डालो, फ्रिज एकदम ठंडा हो जाएगा। अब उसमें पानी ठंडा कर लो या सब्जी ठंडा कर लो, सब कुछ एकदम परफेक्टली वर्क करता है।